पागल कर दिया आज के दिन ने हमें। तो सुबह उठते ही हम निकल गए कुर्ग घूमने के लिए और सबसे पहले हम पहुंचे राजा सीट, जहाँ पे देखने के लिए कुछ था ही नहीं, बस एक व्यू था और इससे बेटर व्यू तो हमारे रिसोर्ट से दिख रहा था। बस पाइनएप्पल जो खाया वो अच्छा था और फिर हम पहुंच गए वाटरफॉल, जहाँ हम चलते गए बिना ये सोचे कि ऊपर भी आना है। देखो वाटरफॉल तो देख लिया, लेकिन अब यहाँ से ऊपर चढ़ के जाना था, वो भी इतनी गर्मी में। भाई सब लोग थक गए, इतनी हालत खराब हो गई कि भूख लगनी चालू हो गई। खाना खाने पहुंचे तो 1 घंटे की वेटिंग, फिर हम पहुंच गए फोर्ट देखने और वहाँ पर भी इतना मजा नहीं आया। लेकिन फिर वापस आकर हमने खेला सोपी फुटबॉल, लेकिन ये गेम बहुत ही बढ़िया था, बस अपने हाथ पैर बचा के रखो, टूट भी सकते हैं। और फिर डेक पे बैठ के कार्ड्स खेले और बैडमिंटन भी। और इसी के साथ ये ट्रिप होती है खत्म। अब मैं मिलता हूँ आप लोग से अगली वीडियो में।